बसमानी मेरा नाम समीना इमरान है और मैं एक एजुकेशनिस्ट हूं आज की मेरी वीडियो का अनुमान है हाउ टू स्टार्ट द न्यू सेशन इट इज फॉर द स्टूडेंट्स एंड द पेरेंट्स बोथ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि नया सेशन स्टार्ट हो रहा है तो आप अभी से आज से ही तैयारी कर लें कि आपने अपने बच्चे के साथ नया सेशन कैसे स्टार्ट करना है बच्चे भी इस चीज़ को गौर से सुनें और पेरेंट्स भी इस चीज़ को ग़ौर से सुने सबसे पहले तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि बच्चों को न्यू बुक्स अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो न्यू बुक्स और नोट बुक्स जो है वो लेकर दिया करें अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो ठीक है फिर आप उनको ओल्ड बुक्स जो है लेकर दे सकते हैं इसकी वजह यह है कि जो पुरानी बुक्स होती हैं जो आप किसी बहन भाई से लेते हैं किसी फ्रेंड से लेते हैं उस पर वर्क पेजेस ऑलरेडी फिल हुए हुए होते हैं, सारी ब्लैंक्स एम सी क्यूज ऑलरेडी फिल हुए हुए हैं एक तो बच्चा जो है उन बुक्स को लेके खुशी महसूस नहीं करता उसको होता है कि मैं तो सेकेंड हैंड बुक्स यूज कर रहा हूँ ऑलरेडी टीचर ने ऊपर चेक भी किया हुआ है आंसर भी लिखे हुए हैं तो मेरा तो करने का कुछ है ही नहीं तो मैं क्या करूँगा तो बच्चे इस पर ना थोड़ी थोड़ी सी इंसल्ट भी फील करते हैं और उनको ये भी होता है कि अब मैं क्या करूं ऑलरेडी मेरा वर्क तो हुआ हुआ है तो इसलिए कोशिश करें कि जब नई क्लास में बच्चे जाते हैं उनको नई नोटबुक्स लेके दें और नई बुक्स उनको लेके दें तो नया सेशन स्टार्ट करने के लिए पेरेंट्स सबसे पहले आप बच्चों को यूनिफॉर्म ले दें बैग्स ले दें बुक्स और नोटबुक्स ले दें और मज़े से बैठ के बच्चों के साथ उनके ऊपर नेम्स लिखें क्लास रूम लिखें आप सेशन लिखें कि कौन सा है और सब्जेक्ट नेम आप लिखें आराम से बच्चे भी खुशी महसूस करेंगे कि हमारे पेरेंट्स हमें इतनी इंपॉर्टेंस दे रहे हैं और वो खुशी खुशी अपना नया सेशन जो है वो स्टार्ट करेंगे दूसरी मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि बच्चों का पेन पाउच जो है वो ज़रूर बनाया करें जोमेट्री बॉक्स या पेन पाउच की बड़ी अहमियत है मैं अभी फर्स्ट ईयर के पेपर ले रही थी आप यकीन करें कि हाफ क्लास के, के पास पेन ही नहीं होता था ओ पेन दो ओए प्लीज गिवी पेन शुरू हो जा जैसे ही पेपर स्टार्ट हुआ है पेन इधर से उधर जा रही है और पेरेंट्स को भी पता नहीं है कि हमारा बच्चा बड़ा हो गया है तो उसको थोड़ा गाइड ही कर दें कि भई आपने पेन पाउच लेना है अपने बच्चे के पेन पाउच में दो मार्कर ब्लैक या ब्लू दो मार्कर और तीन पॉइंटर रखें कोशिश करें कि अगर आपका बच्चा इंक पेन से लिख रहा है तो उसको स्टॉप कर दें आप क्लास एट से लेकर नाइन्थ टेंथ फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर बोर्ड की क्लासेस में इंक पेन अलाउ नहीं है बच्चे जो इंक पेन से लिखने के आदि होते हैं वो जब बोर्ड का पेपर देते हैं तो परेशान हो जाते हैं उनको प्रैक्टिस नहीं ना होती तो अभी से बच्चों को पॉइंटर से अच्छे पॉइंटर उनको लेके दें ताकि वो पॉइंटर से लिखें या अच्छे बॉल पॉइंट भी हैं वो कोशिश करें कि उस उनसे लिख लें लेकिन उनको इंक पेन से लिखना अब बंद कर दें अब आप सोच रहे होंगे कि हमारे जमाने में तो इंक पेन ही होता था और कट वाले पेन होते थे बात यह है कि इंक पेन से जो आंसर लिखे जाते हैं बोर्ड के पेपर्स में बहुत सारे ऐसे वाक़ हुए हैं कि रिमूवर से वो उसको रिमूव कर दिया जाता है इंक पेन को और उसके बाद अपनी मर्जी के आंसर कुछ गलत लोग लिख देते हैं अपने बच्चों को ज़्यादा नंबर दिलवाने के लिए वो ऐसे टीचर्स की हेल्प लेते हैं जो जाली पेपर कर देते हैं खुद ही और बच्चे उनके ज़्यादा नंबर ले जाते हैं इस चीज़ को रोकने के लिए बोर्ड में इंक पेन को ख़त्म किया गया और बॉल पॉइंट और पॉइंटर जो हैं वो अलाउ किए गए हैं मुझे उम्मीद है कि अब जो बच्चे स्कूल में आएंगे वो अपने साथ अच्छे पॉइंटर्स लेकर आएंगे और क्वेश्चन लिखने के लिए मार्कर्स लेकर आएंगे बच्चों के बैग में हमेशा स्केल रखा करें और अरेजर और एक पेंसिल ज़रूर उनके बैग में रखा करें क्योंकि मार्जिन उन्होंने पेंसिल से लगाना होता है वर्क पेज के ऊपर या वर्ड मीनिंग अगर बुक के ऊपर किसी भी सब्जेक्ट के लिखने हैं तो वह पेंसिल यूज करते हैं तो बच्चे का पेन पाउच जो है वो बहुत ज़रूरी है इसके अलावा न्यूज सेशन में सबसे पहले आपने फाइंड आउट करना है रिपोर्ट कार्ड आपके पास आ गई है जस्ट फाइंड आउट कि किस सब्जेक्ट में आपका बच्चा वीक था अगर मैथ्स में है अगर इंग्लिश में है अगर उर्दू में है तो इस साल इंग्लिश उर्दू के लिए आपने उसको स्टोरी बुक्स लेके देनी है चाहे वो सिक्स सेवन्थ एथ का है चाहे फोर फाइव का है चाहे एट नाइन्थ टेन का है प्लीज़ अपने बच्चों को स्टोरी बुक्स पढ़ने की आदत डालें लैंग्वेज कभी इंप्रूव नहीं हो सकती अगर बच्चों की रीडिंग की आदत नहीं है बहुत सारे पेरेंट्स उर्दू सब्जेक्ट की टीचर के साथ ये डिस्कस कर रहे थे कि हम इतनी कोशिश कर ले, कर लेते हैं हमारे बच्चे की ना उर्दू की राइटिंग अच्छी है ना रीडिंग अच्छी है ना उसके मार्क्स अच्छे हैं भई लैंग्वेज आप कभी नहीं इम्प्रूव कर सकते अगर आप अपने बच्चों को स्टोरी बुक्स नहीं लेके देंगे आप याद करें जब हम लोग छोटे थे तो बच्चों का बाग बच्चों की दुनिया वो आदि करब और उम्र याद ये सारी बुक्स हम लोग पढ़ा करते थे इसीलिए आज भी देख लें कि हम स्नो वाइट और ये डकलेंग्स और ये वाली स्टोरी बुक्स हम पढ़ते थे इसलिए आज हमारी इंग्लिश और उर्दू अच्छी है अगर आप बच्चों को स्टोरी बुक्स नहीं ले देंगे हर लेवल पे बच्चों की रीडिंग कभी नहीं अच्छी हो सकती बच्चों को स्टोरी बुक्स लेके दें मैं अक्सर देखती हूँ इसकी वजह और उर्दू और इंग्लिश के पेपर में वर्ड मीनिंग मीनि टीचर इस क्वेश्चन में क्या पूछ रहे हैं ये इस वजह से है कि आप बच्चों को रीडिंग की आदत नहीं डाल रहे तो आपने इस साल बच्चों को कम अज कम भी पूरे साल में कम अज कम भी अगर आप अपने बच्चों को हर सेशन में पांच स्टोरी बुक्स उर्दू और पांच इंग्लिश की पढ़ना सिखा देंगे ना उनको पढ़ने के लिए देंगे और उनसे कहेंगे कि वो खुद इसके वर्ड मीनिंग सेलेक्ट करें आपका बच्चा एकदम कामयाब हो जाएगा देखिए जब आप इंग्लिश इंप्रूव करवाते हैं ना तो साथ सोशल स्टडीज भी इंप्रूव हो रही होती है साथ साइंस भी हो रही होती है बाकी सब्जेक्ट क्योंकि सारे जो इंग्लिश में हैं सारे इंप्रूव हो जाते हैं इसी तरह आप उर्दू की जब स्टोरी बुक्स इंप्रूव होती हैं तो उर्दू में और इस्लामियात में दोनों में अच्छे नंबर आ जाते हैं क्योंकि इस्लामियात भी बच्चे ज़्यादातर उर्दू में लेते हैं इंग्लिश में इस्लाम कम बच्चे लेते हैं तो आपके लिए स्टोरी बुक्स लेना बहुत ज़रूरी है तो इस साल आपने अपने बच्चों के लिए हर लेवल पे पांच इंग्लिश की पांच उर्दू की स्टोरी बुक्स जो है आपने ज़रूर लेनी है ये ख्याल रखेगा कि वो स्टोरी बुक्स ऐसी हों जो बच्चों के काम आए उसमें कुछ गलत लिखा हुआ ना हो बच्चे कुछ गलत चीज़ें ना अडोप्ट कर ले तो आपने इस सेशन में बच्चों को एक तो आपने सबसे पहले फाइंड आउट करना है कि कौन सा सब्जेक्ट उनका वीक था उसमें आपने उनको गाइड करना अगर मैथ्स में वीक है कोई बात नहीं दो या तीन महीने के लिए बच्चे को एक मैथ्स का अच्छा ट्यूटर जो घर आके पढ़ा दे या अगर घर में कोई अच्छा बंदा है ऐसा जो मैथ्स पढ़ा हुआ है तो उससे कहेंगे प्लीज आधा घंटा मेरे बच्चे को मैथ्स पढ़ा दें कोई भी सब्जेक्ट जिसमें वो वीक हो जिसमें वो वीक था उसमें उसको ज्यादा तवज्जो की जरूरत है इसके अलावा बच्चों को आदत डालें यूनिफॉर्म को साफ रखने की मैं देखती हूँ कि नए यूनिफॉर्म पहन के आते हैं जब वापस जा रहे होते हैं लड़कियां भी और लड़के भी उनके यूनिफॉर्म के ऊपर इतने बड़े बड़े डॉट्स लगे हुए होते हैं मिट्टी के घास के इंक फेंकी भी होती है बच्चों को सफाई की आदत डालें अपना यूनिफॉर्म जब आप घर आए तो वो गंदा नहीं होगा बच्चों को कोम करने की आदत डालें बच्चों को लड़कियों को बाल बनाने की आदत डालें वो चुटिया बनाएं या पोनी करें या बैंड लगाएं नीट लगता है इस तरह और लड़के भी अपने बाल छोटे रखें अगर थोड़े बड़े भी रखना चाहते हैं तो वो कंगी करें उनको आदत डालें कि वो कंघी करके जाएं और एक छोटी सी कोम उनके बैग में रखें कि अगर आपके बेटे बाल ख़राब हुए ना जब आप वॉशरूम जाओगे तो आप कंघी कर लेना इस तरह उनको अभी से ही हैंडसअप लगने की आदत डाल दें तो आगे भी जब वो आर्मी के एयरफोर्स के ये कोई भी एग्ज़ाम देंगे ये कहीं किसी भी फील्ड में जाएंगे तो उनको पता होगा कि हम अगर नीट एंड क्लीन लगेंगे तो ही हमारी बात बनेगी तो इस चीज़ की आप बच्चों को हैबिट डालें है� और बच्चों से कहें कि वो डेली नहाएं वो डेली नहाएं और नहाकर स्कूल जाएं अगर सुबह नहीं नहा सकते तो स्कूल से जाके वो नहा लें ये सारी चीज़ें जो है आपने इस नए सेशन में आपने जरूर ख्याल रखनी है और बच्चों की नोट और बुक्स को कवर करें बुक्स और नोटबुक्स जो है ना एक महीने में ही उस उनके जो कोने होते हैं फटना शुरू हो जाते हैं अगर आप उनको प्लास्टिक कवर मोटे मोटे आपको बाइंडिंग की जरूरत नहीं होती इस तरह की बाइंडिंग की आपको जरूरत नहीं होती जस्ट प्लास्टिक शीट एक प्लास्टिक शीट ले सारी बुक्स उससे कवर हो जाती है दो मीटर आप ले लें तीन मीटर ले लें और इतनी महंगी भी नहीं आती उसमें से नजर भी आ रहा होता है कि कौन सी बुक है नाम लिख के और प्लास्टिक कवर कर कर आप खुद भी कर सकते हैं स्टेपलर लें लें गम ले और आराम से आप कर सकते हैं बुक्स और नोटबुक्स उनकी कवर करें उनको नया बैग लेके दें जो हैंडी हो अगर बुक्स और नोटबुक्स हैवी है तो उनको ट्रॉली बैग लेके दें ताकि उनके जो शोल्डर है वो ना थके देखिये हमारी एज में आप देखें कि इस साल फ्रोजन शोल्डर कितना ज्यादा बढ़ गया सिर्फ टीचर्स में नहीं है आम लोगों में छोटी छोटी उम्र की जो टीचर्स आ रही है उनको देख रही हूँ उनमें फ्रोजन शोल्डर आ रहा है इसकी वजह यह है कि हमारे बच्चे इतने हैवी बैग उठाते हैं और उस बैग की वजह से उनके कंधे थक जाते हैं तो मैं ये चाहती हूँ कि आप बच्चों को ट्रॉली बैग लेके दें ताकि उनको अभी से जो है इस तरह की डिजीज की तरफ हमारे बच्चे ना जाएं और मेरी आपसे ये भी रिक्वेस्ट है कि बच्चों को जब आप सुबह रुखसत करते हैं तो लंच बॉक्स और बॉटल दे के रुखसत करें अब इस चीज़ की हैबिट बनाए अक्सर बच्चे भूखे आ जाते नाश्ता नहीं करते वो पेरेंट्स देर से उठ रहे होते हैं और बच्चे सफ़र कर रहे होते हैं बच्चों को नाश्ता करवा के भेजें और लंच बॉक्स ने अगर लंच नहीं दिया आपने तो उसको पैसे दे के भेजें क्योंकि बच्चों को स्कूल में बहुत भूख लगती है अगर आपको भूख नहीं लगती तो इसकी वजह यह है कि आपकी वो खेलने की एज चली गई है बच्चों को भूख बहुत लगती है जब दूसरा बच्चा खा रहा होता है तो वो हसरत से उसको देख रहे होते हैं तो ये चीज बहुत गलत है बच्चों का जो माइंड है उसको डैमेज कर रही होती है उनकी पर्सनैलिटी डैमेज हो रही होती है बच्चों की बॉटल बच्चों का लंच बॉक्स साथ साथ देकर भेजिए और कभी कभी उनको पैसे भी दें ताकि उनके दिल में हसरत ना रहे कि कैंटीन में पता नहीं क्या मिल रहा है जो बच्चे खा रहे हैं और मैं नहीं खा रहा साफ सुथरे यूनिफॉर्म में भेजें बच्चे देखे आते हैं न जो बच्चे साफ सुथरे लंच बॉक्स बॉटल नाश्ता करके उनका कॉन्फिडेंस अलग होता है और जो बच्चे लेट आ रहे होते हैं जिनका यूनिफॉर्म सही प्रेस नहीं होता है जिनके पास पैसे भी नहीं है लंच बॉक्स भी नहीं है वो ढीले ढीले आ रहे होते हैं शर्मिंदा शर्मिंदा सारा दिन वो शर्मिंदा ही रहते हैं मैं आपसे उम्मीद करती हूँ कि इस नए सेशन में आपने वो गलतियाँ नहीं कर दी जो आप पीछे कर चुके हैं बच्चों का लंच बॉक्स बॉटल उनका बैग उनका पेन पाउच उनका यूनिफॉर्म ये पांच ही तो चीजें हैं जो आपने रेडी करनी है खुद भी आदत डाल लें और बच्चों को भी आदत डालें बहुत बहुत शुक्रिया